Gel abi ben.
वो अलग बंदे एलफी शकील कहना मैं घर चला गया शकील कहना मैं घर चला गया अगली बार घर चला पापा पापा तेरे काम कर हाँ यूँ सही नहीं सफाई होती नहीं लोड़ ही नहीं का मुंह भी आ गया उसको ये तकरीबन ना मार्केट का सबसे लालची तरीन आदमी अपना डॉक्टर दफड़ा ही ना
Yeah. वो बुरे खाना वगैरह आपके लिए हमारा जो था ना, हमारा इधर ना मेरा एक कारखाना था सामने वाला, बात उधर ही खत्म हो गई यार। तो ना अच्छा। कटते थे अल्हम्दुलिल्लाह, अब नहीं जाते। तो उस वक्त काम भी बड़ा अच्छा था, खुले हुए थे बॉर्डर सारे, ठीक थे, काम कुम वैसे ही ठीक था बहुत ज़्यादा। तो एक आ गया बंदा हमारे पास,
ਅੱਛਾ